मेरा नाम सुषमा है और मेरे भाई का नाम प्रवीण है। प्रवीण मेरा छोटा भाई है। मेरे मम्मी पापा थोड़े अलग ख्याल के लोग हैं। सच पूछिए तो मॉडर्न बोले या पागलपन बोले, बचपन से ही मैं भाई बहन दोनों साथ सोते थे। पर माँ बाप को चाहिए कि जब उनका बेटा बेटी जवान हो जाए तो थोड़ा सा दूरी एक दूसरे से बनाना बहुत जरूरी हो जाता है। बचपन की बात अलग होती है, पर जब जवान हो तो कुछ ना कुछ जरूर माँ बाप को इसके बारे में सोचना चाहिए। जैसा कि मैं आज आपको बताने जा रही हूँ कि मेरे साथ क्या गलती हुआ था और मेरे माँ बाप के साथ क्या गलती हुआ था। हम दोनों भाई बहन बचपन से साथ सोते थे और जैसे जैसे बड़ा हुए मम्मी पापा को शायद यह भनक नहीं लगा कि हम दोनों जवान हो गए हैं। एक आदत थी बचपन से साथ सोने की, तो अभी तक साथ सो ही रहे थे। मम्मी पापा दूसरे कमरे में सोते थे और हम दोनों भाई बहन दूसरे कमरे में सोते हैं। जवानी दोनों भाई बहन को दस्तक दे चुका था। मैं अपने भाई से थोड़ा बड़ी थी और ऐसे भी लड़के ही थोड़ी जल्दी जवान हो जाते हैं। इस वजह से मेरी गेंदें, मेरी पीछे की मटके, मेरे जांग सब मोटे मोटे चौड़े चौड़े बड़े बड़े हो चुके थे। अब मैं दिन रात ख्वाब देखने लगी। गाजर की बॉयफ्रेंड बनाने की वजह से मैं इस वेबसाइट पर आने लगी। घर में जब रहती हूँ तो यही सब ख्याल आते रहता है। मेरा भाई बाहर जाता है, आजकल इंटरनेट का जमाना है, मोबाइल का जमाना है, तो आपको पता ही है वह भी जरूर कुछ ऐसी वैसी फिल्में देखता होगा जिसकी वजह से उनके अंदर की वासना भी जाग चुकी थी। वह भी जवान हो गया था। ठंड का महीना होने के कारण हम लोग दोनों एक अलग अलग रजाई में सोते थे। हम दोनों का अलग अलग था। एक दिन की बात है, उस दिन बहुत ज्यादा ठंड थी, बारिश भी हो गई थी। शायद आपके साइड भी बारिश हुआ ही होगा। आकाश में बादल चमक रहे थे, पूरा बादल था, ठंडा हवा चल रही थी। मम्मी पापा अपने कमरे में रंगरेलियां मना रहे होंगे, जैसा कि वो रोज करते हैं, दरवाजा बंद करके। किसी तरीके से हम दोनों भाई बहन भी एक दूसरे से बातचीत करते करते अपने अपने रजाई में सो गए। जब रात को मेरी नींद खुली, और नींद खुलने का कारण यह था कि मेरा भाई अपने रजाई में नहीं, मेरे रजाई के अंदर था। मेरे कपड़े के ऊपर से ही मेरी चिड़िया को सहला रहा था। कभी वह गेंदों पर मेरी हाथ रखता, कभी उम्मीद पर हाथ रखता, कभी मेरे जांघों को छूता, कभी मेरे पेट को छूता, कभी मेरे गाल को छूता।